रेल स्टेशन रास्ता निर्माण पर भूमि पूजन नुआपड़ा जिला रेल स्टेशन उभय प्लाटफर्म रास्ता निर्माण पर भूमि पूजन और जनसाधारण शौचालय उद्घाटन हो अवसर में कलाहांडी सांसद बसंत कुमार पंडा जोगदी भूमि पूजन करते। अवसर में राज्य कार्यकारिणी प्रसन्न कुमार पाढ़ी, खरियार निर्वाचन मंडलीर पूर्वोत्तर विधायक हितेश बकर्ती, खरियार रोड एनएसी अध्यक्ष सोनिया अग्रवाल, होम सिंह माझी, अभिनंदन पंडा, देवदेव सिंह देव, तुलस पटेल, सदानंद जोशी और दृष्टि माझी उपस्थित थे एवं महानंदी कुल फिल्म लिमिटेड सीएसआर फंड निर्माणाधीन जनसाधारण शौचालय नुआपड़ा जिले ओम प्रकाश अग्रवाल रिपोर्ट।